On. Record system sound. Home. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसे गेम के On. बारे में Record system बताने sound. वाला हूँ Disabled. जो कि On. Record एक microphone audio. ब्लाइंड के लिए Disabled. फुली एक्सेसिबल गेम है Right. Disabled. और ये Pause. गेम आप लोगों के लिए Disabled. बहुत एक्सेसिबल है और अभी नया फर्स्ट टाइम में लॉन्च हो चुका है। ये आपको प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगा, ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आप लोगों को चैनल के अबाउट पेज में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हो। मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, लेकिन आप मेरी वॉइस पर ना ध्यान देते हुए वीडियो के टॉपिक्स पर ध्यान दे तो बेहतर रहेगा। और आज की इस वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है। व्हाट्सएप ग्रुप अबाउट पेज में अवेलेबल है, आप वहां से जाके व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हो और व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इस वीडियोस के लिए आपका एक लाइक तो जरूर बनता है, आपसे एक लाइक मुझे बनता है और आपका एक लाइक हमें आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है गाइस। तो आपको हमारे WhatsApp. You will have new messages. वीडियो को लाइक जरूर करना है, चैनल पर 10:40 a.m. सब्सक्राइब जरूर कर Phone लेना, management. क्योंकि ऐसे यूजफुल वीडियोस आप लोगों के लिए इस Ashram Uncle. चैनल पर आते रहेंगे। तो मैं पहले इस एप्लीकेशन को ओपन करूंगा। एको स्ट्राइक नाम है इस एप्लीकेशन का, फाइटर गेम है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है। टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों को मिल जाएगा, बहुत ही एक्सेसिबल गेम। इसमें आप ऑनलाइन खेल सकते हो, ऑफलाइन खेल सकते हो, कुछ बातें इसकी जान लो। हम तो ऑनलाइन ऑफलाइन देते हैं तो कंप्यूटर के साथ, और हम हमारा खुद ऑनलाइन यहाँ पर प्लेयर खेलते हैं, आप खेल सकते हो उनके साथ भी। लेकिन हम अभी स्पेशली ऑफलाइन खेलेंगे। तो सबसे पहले हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। दोस्तों हाँ गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीख कर जाओगे। तो हम एको स्ट्राइक एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। Be my eyes. Beam. Browse. Calendar. Night. Chrome. 20. DeepSeek. Drive. 30 of 1. 11 Radar. 34. Duolingo. Echo Strike. 33 of 124. एको स्ट्राइक ओपन करेंगे इसको। Echo Strike. WhatsApp. You may have new messages. Echo Strike. गाइस बात Echo है, Strike. Main menu. अब जब बात है कि ये एप्लीकेशन जब आप ओपन करोगे तो आपको फर्स्ट टाइम में इस एप्लीकेशन को एक ईमेल आईडी डालना है और अपना एक पासवर्ड क्रिएट करना है। मान लो 10 डिजिट या फिर जो है तो 8 डिजिट का जो है तो आप क्रिएट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। अब बात है इसकी, अपने अकॉर्डिंग इसका पासवर्ड क्रिएट करके जब आप लॉगिन या फिर साइन इन, दो ऑप्शन आएंगे, इसमें से दो दोनों में से कोई भी आएगा तो उस पर आप जैसे ही क्लिक कर दोगे तो आपका अकाउंट एक सिंपल सा बन जाएगा और फिर आपके पास ऐसा इंटरफेस आएगा। देखिए पहला ऑप्शन New and trendy ravishing women jeans. So many designs. Echo Strike. एको स्ट्राइक। Echo Strike. एको स्ट्राइक नाम है इसका, Echo Strike. Main menu. मेन मेन्यू है। मेन्यू देख लेंगे इसका एक बार। Echo Strike. Welcome. More Cameron. वेलकम मोड कैमरा, मेरा नाम लेकर मुझे वेलकम कर रहा है ये, ठीक है। Log out. WhatsApp. लॉग You may have आउट, new messages. लॉग आउट कर सकते हो आप यहाँ से अकाउंट। Your profile. ये प्रोफाइल है, ठीक है। Capital M. कैपिटल एम मेरा जो है तो फर्स्ट कैरेक्टर बता रहा है मेरी प्रोफाइल का। Level 1. WhatsApp. लेवल You may 1, have new messages. मेरी लेवल कितनी है? अभी मेरी लेवल 1 ही है, ठीक है। XP. 5100. एक्सपी कितने है? ये 5100, ये एक हेडिंग है। Games. 1. गेम 1 है, Wins. 1. विन भी 1 है, Win rate. 100%. विन रेट 100% है। Game menu. गेम मेन्यू, Play vs computer. गेम मेन्यू, प्ले वर्सेस कंप्यूटर, Play online. प्ले ऑनलाइन, View leaderboard. व्यू लीडर बोर्ड, How to play. हाउ टू प्ले, Developed by Abdul Nafi. डेवलप बाय अब्दुल राफी, ठीक है। तो इन्होंने इसको डेवलप किया है और ये How to play. हाउ टू प्ले ये फीचर भी इसमें है। View leaderboard. व्यू लीडर बोर्ड चेक कर Play सकते हो आप, online. ठीक है। Play vs computer. तो पहले हम कंप्यूटर के साथ इसको प्ले करके खेलेंगे, ठीक है। Waiting for authentication. वेटिंग हो रहा है ये। Select 5 seconds. Select timer. जब आपको मारने का चांस दिया जाए तो कितने सेकंड में आप मार सकते हो, ये अपने अकॉर्डिंग आपको सिलेक्ट करना है, क्योंकि हम 5 सेकंड में तो नहीं मार सकते, ठीक है। तो हम इसको 5 सेकंड नहीं 15 सेकंड 5 seconds. करेंगे, आखिरी 5 लिमिट seconds. 15 5 सेकंड seconds. है। 10. 15 seconds. Recording screen. 15 seconds. Echo strike. 3 सेकंड पे किया। Normal 30 rounds. Collapsed. Select नॉर्मल challenge. 30 राउंड, इसमें आपको 100 तक के राउंड मिलते हैं। 60 राउंड है, 30 राउंड है, तो जो नॉर्मल 30 राउंड है उस पर ही हम खेलेंगे, ठीक है। Start game. स्टार्ट गेम, Player 0 AI 0 round 0 30th. Game starting. Echo strike. Play. Round 1. Do heal now. दो हील ना हो। अब आपको इसमें कुछ ऑप्शन मिलेंगे हील, आपको उस पे हील पर क्लिक Player. Shoot. Blast. Reload. Cover. Heal. Scope. Heal. Round 2. देखिए हमने हील किया।
Round 3. Do heal now. हील Correct. Point. Round 4. Do heal now. हील Scope. Heal. Correct. Point. Round 5. उधर से जो आपको रिस्पॉन्स आएगा वही आपको मारना है, ठीक है। Round 6. Do scope now. इसको वाला रिस्पॉन्स आया हमें, Cover. Reload. 11:30 a.m. Continue. तो भाई इसको हमको Echo strike. Player. Shoot. Blast. Reload. Cover. Heal. Scope. Jump. Scope. स्कोप का ऑप्शन आया था हमको, हम इसको करेंगे Wrong. इसका AI point. Round 9. Do shoot now. शूट Heal. पे Cover. करेंगे। Reload. Blast. Shoot. Correct. Point. देखिए गाइस हमने शूट किया, अब Round हमको 10. Do cover now. कवर का राउंड आया है, 10वां राउंड है, ठीक Blast. है। Reload. Cover. Heal. Cover. Correct. Point. Round 11. देखिए Do crouch now. क्राउच, Heal. Scope. Crouch. Jump. Crouch. Round 12. Do cover now. कवर Jump. Scope. Heal. Cover. Cover. Correct. Point. Round 13. उधर से जो रिस्पॉन्स आया Do वो reload now. आपको करना है, रिलोड Reload. Correct. Point. Round 14. Do crouch now. Cover. क्राउच Heal. का हमको Jump. Crouch. Correct. Point. क्राउच Round 15. Do cover now. Jump. Scope. Heal. Cover. Correct. Point. Round 16. Do reload now. Reload. खेलूंगा मैं इसको, Correct. Point. आप सबको Round समझ 17. चुके होंगे कि कैसे खेलना है Do इसको, cover ठीक है। now. Round 18. Cover. थोड़ा गलत मार Round दिया 19. Do blast now. Blast. Correct. Point. ब्लास्ट पर क्लिक किया, ब्लास्ट यानी कि बम ब्लास्ट हुआ। Round 20. Do crouch now. क्राउच Heal. Scope. Jump. Crouch. Correct. Point. Round 21. Do scope now. Jump. Scope. Heal. Scope. Correct. Point. Round ठीक है, 22. Do reload now. Heal. रिलोड Cover. Reload. Blast. Reload. Correct. Point. Round 23. Do shoot now. Blast. Shoot. Correct. Point. Round 24. Do jump now. Blast. Cover. Heal. Scope. Jump. Correct. जंप Round कम 25. Do blast now. 25वां राउंड Heal. चल रहा है। Cover. Reload. Blast. Correct. Point. ये ब्लास्ट कर दिया हमने। देखिए बहुत ही फनी गेम है, इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसका Round यूज 26. करें। Do scope now. Reload. Cover. Heal. Scope. Correct. Point. Round 27. Do reload now. Heal. Cover. Reload. Correct. रिलोड Round 28. देखिएगा कितना इम्पोर्टेंट Do गेम है। scope now. Cover. Heal. Scope. Correct. Point. Round 29. Do blast now. Heal. Cover. Reload. Blast. Correct. Point. ब्लास्ट हो रहा है भाई, ये भाई कितने लोग मर गए यार, इन लोगों की जान ले लिया मैं, पता नहीं यार क्या Round हो 30. गया। Do cover now. आखिरी राउंड है भाई, अब कवर कर Reload. देते हैं और अब Cover. इसको बोल देते हैं भाई बाय बाय, अब हम किसी को नहीं मारेंगे वरना हमको ऊपर वाला मारेगा। Correct. Point. Updating profile. देखिए प्रोफाइल Game over. देखिए गेम का रिजल्ट आ चुका है, अब You देखते won. हैं। मेरा 1 हो गया है क्योंकि मैंने बहुत लोगों को मारा, इसलिए इनके इनके काम को मैंने अंजाम दिया है, तो इन्होंने मुझे 1 बना दिया। Final score. Player 23 AI 7. देखिए भाई कितना स्कोर हुआ है, ये सारा अनाउंस कर रहा है, अब तो वो समझ चुका होगा। Back to home page. बैक तो होम पेज Echo चलेंगे। strike. Main menu. तो गाइस बात है ये ऑफलाइन था, अब ऑनलाइन मैं आपको बताता हूँ Your खेलकर लोग capital आपको left X कैसे game wins जैसे win तो game ऑनलाइन की play online. वो होते प्ले ऑनलाइन, Echo ठीक है। strike left देखिए multiplayer creator react 5 game mode 5 seconds 5 call सेकंड apps में reaction आप timer 15 सेकंड सेट करके यूज कर सकते हो। जो फास्ट मारने वाले होते हैं वो जो है तो 5 सेकंड ही रख सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप सेट कर सकते हो, ठीक है। normal 30 rounds call apps नॉर्मल game mode 30 राउंड यहाँ पर देखिए आपको राउंड में मिलते हैं, मैं वीडियो पहले मैंने बता pop दिया, up window 30 राउंड बताता हूँ। हार्ड 60 talk back GCO plug 9 minutes 5 seconds on recording screen कंप्यूटर के साथ आपको ज्यादा राउंड मिलते हैं और हार्ट यहाँ पर इनके साथ आप 30 राउंड का आपको ऑप्शन मिलता है, ठीक है। ठीक है, ठीक है। क्रिएट रूम, अपना खुद का रूम क्रिएट कर सकते हो। join the room Hasnain Razas room mode normal timer 5 players 1/8 join ज्वाइन यहाँ पर सारी चीजें उनकी सेट की हुई दिखाएगी और फिर ज्वाइन बटन आएगा, आप ज्वाइन करोगे तो ज्वाइन कर, अगर आपको ज्वाइन किए तो ज्वाइन कर लेंगे लोग, ठीक है। लेकिन उसमें ये होता है कि जो ज्वाइन करे वही ज्वाइन करता है, ठीक है। बैक करूंगा यहाँ से, अब echo हाउ strike टू main को menu चेक कर लेंगे। log on echo log capital X game wins win game view leaderboard how to play view lead लीडरबोर्ड में echo strike main menu हमारा left leaderboard pointing arrow back top players number 1 Ali
119 wins. Number 2 Abdul Nafi 24 wins. Number 2 Abdul Nafi Imran देखिए ये डेवलपर का नाम है, 24 wins. यहाँ पर टॉप पर कौन है, तो ये 2 लोग हैं Number टॉप 3 पर। Aaron 19 wins. देखिए Number 4 S Jawahar 16 wins. Number 5 Farhan Khan 15 wins. 5 टॉपर जो लोग हैं यहाँ पर खेलने के लिए, उसके ये उनके नाम अनाउंस हो रहे हैं, ठीक है। मैं करूँगा यहाँ से। G talk back. Game on 10 minutes. GCU talk back. मैं करूँगा यहाँ से। तो ये कुछ इसका था लीडर बोर्ड, ठीक है। अब अब ये हाउ टू प्ले ये ऑप्शन बाकी था, हम इसको चेक कर लेंगे एक बार। यहाँ पर आपको गेम से रिलेटेड सारी चीजें देखने के लिए मिलेंगी। देखिए क्या-क्या इस गेम में आपको मिलता है, ये सारी चीजें हेडिंग के द्वारा, आर्टिकल के द्वारा आपको मिलेगी। तो अगर आप इस एप्लीकेशन के सारे इंटरफेस को जानना चाहते हो, तो यहाँ पर आप सारी चीजें आके जान सकते हो। वीडियो काफी बड़ी हो जाएगी, इसलिए मैं आपको देखो आपको इसलिए मैं आपको इसके लिए ही बता रहा हूँ, इसलिए आप लोगों को ये सारी चीजें इस गेम में देखने के लिए मिलेंगी। गेम काफी इंटरेस्टिंग था, कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, वीडियो को लाइक कर देना, सभी को शेयर जरूर कर देना। मैं हूँ कान्हा, मिलूंगा कोई ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू।